नमस्कार, मैं हूं विजया और आप देख रहे हैं फिल्मी बीट। मधुर भंडारकर बॉलीवुड के ऐसे निर्देशक जो अपनी अलग तरह की फिल्मों के लिए जाने जाते हैं। इनकी फिल्मों में आप जबरदस्त ग्लैमर देख सकते हैं या फिर यूं कहें कि ग्लैमर की दुनिया की सच्चाई को वो बड़ी खूबसूरती से सभी के सामने लाते हैं। आइए आपको बताते हैं मधुर की अनसुनी कहानियां। ये सुनकर आपको शायद जरूर आश्चर्य होगा कि फिल्म इंडस्ट्री में जिसकी फिल्मों को आप छोड़ना नहीं चाहते और अंतर्राष्ट्रीय मनोरंजन में जिसने अपनी खास जगह बनाई है वो दरअसल 6 फेल है, यानी कि वो क्लास 6 फेल है। 4 बार नेशनल अवार्ड जीत चुके मधुर भंडारकर की हाल ही में अपने ट्विटर हैंडल पर एक ट्वीट करके उन्होंने ये जानकारी दी, जिसमें उन्होंने अपने 6वीं फेल होने की बात बताई थी। कैसा था बचपन? मधुर भंडारकर ने एक इंटरव्यू में कहा था कि वो 6वीं क्लास फेल है। उनके पिता इलेक्ट्रिक कॉन्ट्रैक्टर थे, जबकि मधुर खुद वीडियो कैसेट बेचते थे। वीडियो कैसेट बेचने के दौरान मधुर कई बार मिथुन के घर जाते थे। खबरों की माने तो आज मधुर को देखकर मिथुन अक्सर कहते हैं कि जो बच्चा मेरे घर हाफ पैंट में आता था, आज वो इतना कामयाब है। मस्कट में भी मधुर भंडारकर काम के लिए रहे। जब वीडियो कैसेट का बिजनेस कम होने लगा तो मधुर अपनी बहन के साथ नए काम की तलाश में मस्कट पहुंचे थे, लेकिन वहां से जल्द ही वापस आ गए क्योंकि मधुर अब फिल्में बनाना चाहते थे। फिल्मों में एंट्री के पीछे भी मधुर की एक खास कहानी है। मधुर के एक चचेरे भाई राम गोपाल वर्मा को जानते थे, जिसने मधुर को उनसे मिलवाया और इस तरह मधुर को रंगीला के रूप में पहला ब्रेक मिला। रंगीला में मधुर ने रामू को असिस्ट किया था। सबसे सफल फिल्मों की बात करें तो फैशन, पेज 3, कॉर्पोरेट, चांदनी बार और ट्रैफिक सिग्नल है। ये सभी फिल्में बहुत खास मैसेज देती हैं। इन सभी फिल्मों में उनके बेहतरीन निर्देशन की तारीफ हुई। मधुर भंडारकर राजेश खन्ना के बहुत बड़े फैन हैं। इन सफल फिल्मों के अलावा उन्होंने कई ऐसी भी फिल्में दी जो ज्यादा सक्सेस नहीं हुई, जैसे कैलेंडर गर्ल्स, दिल तो बच्चा है जी, जेल और हीरोइन। मुंबई में 26 अगस्त 1968 को एक मराठी मिडिल क्लास फैमिली में जन्मे मधुर स्कूल ड्रॉप आउट हैं। स्कूल की पढ़ाई तक पूरी न करने के पीछे है कि उन्हें बेहतर जॉब नहीं मिली। इसी वजह से उन्हें छोटी छोटी नौकरियां करनी पड़ी। उन्होंने वीडियो स्टोर पर भी काम किया तो ट्रैफिक सिग्नल पर च्युइंगम तक बेची। बुखार की एक वीडियो कैसेट लाइब्रेरी में काम किया करते थे। लाइब्रेरी में फिल्मी कैसेट का अच्छा खासा कलेक्शन था। उन्होंने इसी कैसेट को बार बार देखकर फिल्म निर्माण की बारीकियां सीखी। यहीं से उन्हें विचार आया कि वो फिल्म निर्माण के क्षेत्र में अपना करियर बनाएंगे। उनकी लाइफ में एक ऐसा वक्त आया जब उन्होंने मात्र 1000 रुपए सैलरी पर छोटे मोटे डायरेक्टर्स के साथ बतौर असिस्टेंट काम किया। हालांकि बाद में उन्होंने कई हिट फिल्मों का निर्माण किया। चांदनी बार से शुरू हुई इनकी सफलता। 2001 में भंडारकर ने फिल्म चांदनी बार बनाई। इस फिल्म को बॉक्स ऑफिस पर पसंद किया गया। इस फिल्म की सफलता के बाद उनकी गिनती इंडस्ट्री के टॉप डायरेक्टर्स में होने लगी। इसी फिल्म के लिए उन्हें नेशनल अवार्ड भी मिला। इसके बाद उन्होंने पेज 3, ट्रैफिक सिग्नल जैसी फिल्में बनाई जो सक्सेसफुल रही। 2008 में आई उनकी फिल्म फैशन ब्लॉकबस्टर साबित हुई। मधुर भंडारकर पर कास्टिंग काउच का भी आरोप लगा था। मधुर पर एक स्ट्रगलिंग एक्ट्रेस प्रीति जैन ने रेप का आरोप लगाया था। खबरों की माने तो मधुर ने इस एक्ट्रेस को फिल्म में काम देने का वादा कर उसके साथ 1999 से 2004 तक के बीच रिलेशन बनाए। फिल्म नहीं मिलने पर इस एक्ट्रेस ने मधुर के खिलाफ पुलिस में शिकायत कर दी थी। इतना ही नहीं, इस केस में तब और नया मोड़ आया जब पुलिस ने इस एक्ट्रेस को मधुर के नाम की सुपारी देने के आरोप में गिरफ्तार कर लिया था। खबरों की माने तो पुलिस का कहना था कि उन्होंने अंडरवर्ल्ड को 70,000 रुपए दिए थे मधुर को जान से मारने के लिए। मधुर ने अपनी गर्लफ्रेंड रेनू नंबूधिरी से 2003 में शादी की। दोनों की एक बेटी सिद्धि है। आपको बता दें कि मधुर भगवान गणेश के भक्त हैं। वो हर मंगलवार अपने घर से पैदल चलकर खार के एक मंदिर में गणेश भगवान के दर्शन करते हैं। ये सिलसिला कई सालों से चल रहा है। तो ये है मधुर भंडारकर की अनसुनी कहानियाँ। इस वीडियो में फिलहाल इतना ही।